दिव्या आंखों वाला एक जवान लड़का डेविड जंगल की तरफ खींचा चला जा रहा था। शहर की भीड़ भाड़ उसे उतनी नहीं भाती थी जितना जंगल का नजारा, जो वो किताबों और डॉक्यूमेंट्रीज में देखता था। चिड़ियों की चहचहाहट, पैरों तले पत्तों की आवाज और ऐसे जानवर जो किसी जू में नहीं देखे जा सकते, ये सब उसे अपनी तरफ बुला रहे थे। जंगल अपने रहस्यों और रोमांच के साथ उसे सपनों में बुलाता था। खोजो मेरे अंदर छुपे राज, कहता था जंगल। इस पुकार को अनसुना न कर सका डेविड और चल पड़ा जंगल की ओर। उसके अंदर एक नई ऊर्जा, एक नया जोश आ गया था। यह सफर उसके हौसले, उसकी हिम्मत और कुदरत से उसके प्यार का इम्तिहान लेने वाला था। डेविड ने गहरी सांस ली। मिट्टी और अनजान फूलों की खुशबू उसके अंदर समा गई। बस अब शुरू होने वाला था उसका रोमांचक सफर। डेविड ने उस जंगल के बारे में पूरी रिसर्च की। उसने किताबें पढ़ी, नक्शे याद किए, यहां तक कि अपने घर के पीछे सर्वाइवल स्किल्स की प्रैक्टिस भी की। अपने बैकपैक में उसने वो सब कुछ रखा जो उसे लगा जरूरी होगा। कंपास, फर्स्ट एड किट, एक मचेटे, मजबूत जूते और कई हफ्तों का राशन। उसने अपने दोस्तों और परिवार को अपने प्लान के बारे में बताया। कुछ लोग डरे तो कुछ खुश हुए। कुछ ने उसे जंगल के खतरों से सावधान किया तो कुछ ने कहा, काश हम भी तुम्हारे साथ चल पाते। डेविड ने सबकी बातें सुनी पर अपना इरादा नहीं बदला। वो जंगल को खुद एक्सपीरियंस करना चाहता था, उसकी धड़कन को महसूस करना चाहता था। हर सामान पैक करते हुए डेविड के अंदर एक्साइटमेंट बढ़ता जा रहा था। वो किसी नई दुनिया को खोजने निकले एक्सप्लोरर जैसा लग रहा था। जंगल उसका इंतजार कर रहा था और डेविड तैयार था उस चैलेंज के लिए। जैसे ही डेविड ने शहर और जंगल के बीच की उस अदृश्य रेखा को पार किया, हवा में नमी सी महसूस हुई। शहर की आवाजें पीछे छूट गईं और जंगल की सिम्फनी शुरू हो गई। कीड़े मकोड़ों की भिन्न भिन्नाहट, चिड़ियों की चहचहाहट और पत्तों की सरसराहट से जंगल गूंज रहा था। पेड़ों से छनकर आती सूरज की किरणें जमीन पर रोशनी और परछाई का खेल खेल रही थी। डेविड के अंदर एक नया जोश दौड़ गया। जिस पल का वो इंतजार कर रहा था वो आ गया था। जैसे जैसे वो जंगल में आगे बढ़ता गया, दुनिया पीछे छूटती गई और एक नई दुनिया उसके सामने आती गई। ऊंचे ऊंचे पेड़ लताओं से लिपटे जैसे आसमान को छूने की कोशिश कर रहे हैं। हवा में मिट्टी, पत्तों और अनजान फूलों की खुशबू थी। रास्ता कहीं खो गया जंगल की घनी झाड़ियों में। अब डेविड सिर्फ देखने वाला नहीं बल्कि इस जंगल का हिस्सा बन गया था। वो अपने घर पहुंच गया था। जंगल हरे रंग की एक भूल भुलैया थी। हर मोड़ पर कुछ नया था। घंटों चलने के बाद डेविड की नजर एक ऐसी चीज पर पड़ी जिसने उसकी सांसें रोक दी। एक चौड़ी तेज बहती नदी जिसका पानी धूप में चमक रहा था। पानी की आवाज, एक जोरदार सिम्फनी हवा में गूंज रही थी। डेविड नदी के किनारे खड़ा हो गया, पानी के वेग को देखता रहा। गहरी सांस लेकर डेविड ने नदी के साथ चलने का फैसला किया। वो काई से ढके पत्थरों पर चढ़ा, उथले पानी में चला और कभी कभी अपने मचेटे से रास्ते की झाड़ियां काटी। ऊपर पेड़ों की घनी छत ने एक अलग ही दुनिया बना रखी थी। कभी कभी सूरज की किरणें इस छत से छनकर आती और रंग बिरंगे कीड़ों और फूलों पर पड़ती। जंगल के विशाल आकार के सामने डेविड खुद को बहुत छोटा महसूस कर रहा था। लेकिन छोटा महसूस करने की बजाय उसे एक अजीब सी शांति मिल रही थी, जैसे वो इस बड़ी पहेली का एक छोटा सा टुकड़ा हो।